एक छोटे से कस्बे में मोहन नाम का अखबार वाला हर सुबह साइकिल पर अखबार बांटता था। एक दिन बारिश इतनी तेज हुई कि गली गली पानी भर गया। लोग घर से बाहर निकलने से डर रहे थे, लेकिन मोहन, उसने साइकिल की बजाय एक पुरानी लकड़ी की नाव निकाली और उसमें बैठकर अखबार बांटना शुरू कर दिया। बच्चे खिड़की से देख देख कर हंस रहे थे। देखो, अखबार वाला कैप्टन बन गया। शाम को पूरे कस्बे में चर्चा थी कि आज तो मोहन हीरो बन गया। बारिश में भी खबर पहुंचाई। मोहन मुस्कुराते हुए बोला, अरे, खबर न पहुंचे तो बारिश भी बोर हो जाए।